टाटा सिएरा की सेल दिन पे दिन बढ़ती जा रही है और फरवरी के महीने में इस गाड़ी ने 10,000 यूनिट सेल की है। बट इस गाड़ी का एक बहुत ही शॉकिंग वीडियो इंटरनेट पे काफी वायरल हो रहा है। तो मुंबई में एक जगह है थाने, वहाँ पे किसी लेडी ने टाटा सिएरा की टेस्ट ड्राइव बुक की थी और जब वो लेडी इस गाड़ी को ड्राइव कर रही थी तो मे भी उनका थोड़ा कंट्रोल मिसबैलेंस हो गया और बैलेंस खोने के बाद टाटा सिएरा 3 पार्किंग में खड़ी गाड़ियों से, फिर एक ऑटो रिक्शा से और फिर एक बाइक वाले से टकराई है। बट इसके बाद जो हुआ वो काफी शॉकिंग था। गाड़ी सीधा एक कंस्ट्रक्शन साइट में अंदर गिर गई जहाँ पे खुदाई का काम चल रहा था और इस इंसिडेंट में 3 लोगों को चोट भी आई है। बट इसमें सरप्राइजिंग चीज ये है कि टाटा सिएरा में जो लोग बैठे थे उनको कुछ भी नहीं हुआ और वो बिल्कुल सेफ हैं। इससे पता चलता है कि टाटा की गाड़ियां कितनी सेफ हैं। तो इस तरह से गाड़ी का बैलेंस कैसे लूज हुआ होगा, आपका इसके बारे में क्या ओपिनियन है, प्लीज कमेंट से बताना। थैंक यू।